एक बंजर जमीन पर अचानक ककड़ी के छोटे छोटे पौधे उगे। तेज धूप और गर्मी से उनकी नाजुक बेलें सूखने लगीं। तभी एक दयालु कुत्ता रोज कहीं से पानी लाता और धीरे से उनकी जड़ों में डाल देता। धीरे धीरे वे पौधे फैलकर हरे भरे ककड़ी के खेत में बदल गए। लोग यहां आते, ताजी ककड़ियां तोड़ते और ठंडी छांव में बैठकर आराम करते। खेत के बीच कुत्ते ने अपना छोटा सा आराम करने का घर बनाया। वह बहुत खुश था। लेकिन एक दिन भयंकर आंधी आई। बेलें टूट गईं और कुत्ते का घर भी बिखर गया। कुत्ता बहुत उदास होकर रोने लगा। कुछ समय